गाइस, तो फाइनली आ चुका है विजय देवरकोंडा की मूवी का टीजर जिसका नाम है किंगडम। तो करते रिएक्शन साउंड ट्रैक्स। ये पहले देख चुका हूँ। तीस मई को पिक्चर आने वाली है और ये साउंड ट्रैक्स है। और भाई ये टीजर जो है मैं पहले इसको देख चुका हूँ। और इसका थोड़ा इनने एनिमेट टाइप का बनाया है टीजर। सॉरी, है ना, एनिमेट टाइप का लग रहा था मेरे को। इन्हें थोड़ा सा चेंज कर दिया, थोड़ा सा इसमें ऐसा कर दिया कि गोल्डन एनिमे टाइप का कर दिया इन्हें ये टीजर। बाकी ये जो शुरू स्टार्टिंग में टीजर आया था उसी की बिल्कुल डिक्टो कॉपी है और वही है टीजर। और साउंड ओरिजिनल साउंड वो था उनका, तो उस हिसाब से उन्होंने बनाया। बाकी साउंड की बात की जाए तो भाई लाजवाब था, नेक्स्ट लेवल हो। ना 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 ने भाई, क्या लाजवाब बूस बम्स आ रहे थे। तो भाई लोग, आप लोग समझ ही गए होगे। तो विजय देवरकोंडा की मूवी है भाई, मेरे को पसंद आती है उनकी मूवी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।